एक आदमी सुबह सुबह साइकिल से घूमने निकला और थोड़ी दूर जाता ही एक आदमी को ठोक दिया। जिसको ठोका उस आदमी का पिछवाड़ा लाल हो गया टक्कर से। और जैसे उस आदमी ने ठोकने वाले को देखा तो साइकिल चलाने वाले ने कहा, आहा वाह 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 वाह, आप बच गए, आप किस्मत के कितने धनी हैं। वो आदमी सोच रहा है इसको क्या हो गया, आप ऐसा क्यों कह रहे हैं। तो साइकिल चलाने वाले ने कहा, दरअसल आज छुट्टी का दिन है, मैं तो ऐसे ही घूमने टहलने निकला था अपनी साइकिल से, वरना रोज मैं ट्रक चलाता हूं। आप बच गए।